कई लोग ना रात को बहुत ही खर्राटे लेते हैं, तो ये हमारी एक बॉडी का साइन होता है, खर्राटे जो हैं, कि हमारी शरीर में कुछ ना कुछ गड़बड़ है। सो इस पे ध्यान देना है जिन जिनको ये प्रॉब्लम आती है रात को। क्या कारण हो सकते हैं? या तो कोई ना कोई मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है पेशेंट को, दूसरा कि उसके कोलेस्ट्रॉल लेवल्स ब्लड में हाई हो सकते हैं, तीसरा कि मोटापा एक कारण हो सकता है। अगर उसका शरीर भारी है, वेट उसका ज़्यादा है, तो ये भी एक जो है साइन है जिनको खर्राटे आते हैं।